मैंने कबाड़ी वाले से इस फोन को सिर्फ 600 रुपए में लिया। इतने सस्ते में फोन मिल तो गया, पर ये क्या बन पाएगा? लास्ट तक देखो, पता लग जाएगा। सबसे पहले तो मैंने इस फोन को खोलना स्टार्ट किया। खोलते खोलते कई चीजें मैंने तोड़ भी दिया। सच बताऊं तो ससुरा आज का दिन ही खराब है, क्योंकि आज मैंने काफी चीजें तोड़ी फोड़ी है। बड़ी मुश्किल से तो बैटरी निकली। अब बारी थी इस पुराने वाले फ्रेम से सारा सामान निकालकर इस नए वाले फ्रेम में फिट करने की, ताकि इसका टेढ़ापन भैया सीधा हो जाए। फिर क्या भैया अपने तन और मन से काम करने में लग गए। जैसे ही हमने फोल्डर चिपकाया और सेट को ऑन किया, हमारा फोन चल पड़ा। इस फोन में मैंने सिर्फ क्रोम और फोल्डर डाला